हेलो दोस्तों, गुड आफ्टरनून ऑल ऑफ यू। मैं आपका दोस्त आलोक और आज हम लोग मिल रहे हैं एक नए लेक्चर टॉपिक के साथ। आज का जो टॉपिक होने वाला है दोस्तों वो है मैकेनिकल वेंटिलेटर। बहुत सारे ऐसे दोस्तों का डिमांड था कि अभी एग्जाम आ रहा है पास में और वेंटिलेटर से रिलेटेड जो है बहुत सारे बेसिक्स और जो टॉप लेवल क्वेश्चन जो है वो पूछे जाते हैं एग्जाम्स में। तो ये बेसिक लेक्चर जो है आपके सामने है मैकेनिकल वेंटिलेटर का। तो आपने ऐसा कुछ डायग्राम देखा होगा जब पेशेंट जो है मैकेनिकली वेंटिलेट होता है, तब ऐसा डायग्राम जो है वो हमारे मॉनिटर डिस्प्ले पे जो है वो प्रदर्शित होता है। तो ये फ्लो वर्सेस जो है टाइम का ग्राफ है ना, जिसमें हम टाइम और उसके अकॉर्डिंग फ्लो को जो है मेजर कर रहे हैं, है ना। तो ये लेक्चर होने वाला है फंडामेंटल्स ऑफ मैकेनिकल वेंटिलेटर पे, जो आईसीयू, नर्सिंग, ओटी स्टूडेंट्स, क्रिटिकल केयर स्टूडेंट्स और अदर जो हमारे जो मेडिकल बैकग्राउंड से जो हमारे बच्चे आते हैं उनके लिए ये लेक्चर जो है इम्पोर्टेंट होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो कह रहा है कि जो वेंटिलेशन है वो चार मुख्य पिलर्स पे वर्क करता है। कौन कौन से ये पिलर्स हैं? तो फर्स्ट पिलर है कि सपोर्ट रेस्पिरेशन। हमें क्या करना है? पेशेंट को रेस्पिरेटरी सपोर्ट देना है। जब वो खुद से सांस नहीं ले पा रहा है, या वो जनरल एनेस्थीसिया के अंदर है, या वो अनकॉन्शियस हो गया है ना, या वो शॉक का पेशेंट है, तो इन कंडीशंस में हम क्या कर रहे हैं? रेस्पिरेटरी सपोर्ट दे रहे हैं पेशेंट को बाय द हेल्प ऑफ मैकेनिकल वेंटिलेटर, है ना। सेकंड जो इसका पिलर है वो क्या है दोस्तों? इम्प्रूव गैस एक्सचेंज। क्या है? गैस एक्सचेंज को इम्प्रूव करना। किस प्रकार से? तो O2 को जो है हमारे लंग्स में लाना और लंग्स से CO2 को जो है वो एटमॉस्फेयर में बाहर छोड़ देना। ठीक है। थर्ड वन इज रिलीव डिस्ट्रेस। जो भी रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस हो रहा है या किसी को रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम्स हैं, प्रॉब्लम्स है, डिजीज है, उन फिजियोलॉजिकल कंडीशन से जो है वो क्या करना? बाहर लाना और पेशेंट को रेस्पिरेटरी सपोर्ट प्रोवाइड करना, है ना। यहाँ पे दो डिजीजेज का नाम जो है वो अंकित किया गया है। फर्स्ट है ARDS, एक्यूट रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम, और COPD, क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टेड पल्मोनरी डिजीज। नेक्स्ट है प्रोटेक्ट द एयरवे। जो फोर्थ पिलर है वो क्या काम है? कि एयरवे को प्रोटेक्ट करना। हो सकता है हमारा पेशेंट जो है वो मसल रिलैक्सेशन के चपेट में हो सकता है हमारा पेशेंट जो है वो सीवियर ट्रॉमा से जो सफ़र कर रहा हो, जिसके वजह से क्या हो रहा है? उनको अपना रेस्पिरेटरी एफर्ट जो है वो जनरेट नहीं कर पा रहे हैं और पेशेंट में जो है वो क्या हो रहा है? एपनिया हो रहा है, हाइपोक्सिया जनरेट हो रहा है। नेक्स्ट है हार्डवेयर एंड एनाटॉमी द सिस्टम सर्किट। तो जो भी हम ब्रीदिंग सर्किट्स या जो भी सर्किट्स का हम यूज करते हैं, जो हमारे मैकेनिकल वेंटिलेटर से पेशेंट तक जो है वो क्या करता है? गैसेज को ट्रांसपोर्ट करता है, उसके बारे में हम जानेंगे। तो सबसे पहले द कंसोल, यानी जो हमारा सिस्टम है। तो इसमें क्या होता है? कंट्रोल पैनल होता है, मतलब एक डिजिटल इंटरफेस होता है जिसमें हमने क्या देखा? फ्लो वर्सेस टाइम ग्राफ देखा था ना, जिसमें ये बतलाता है कि क्या कंडीशन चल रही है, फ्लो कितना जा रहा है, कितने टाइम के लिए इंस्पायरेशन हो रहा है, कितने टाइम के लिए एक्सपायरेशन हो रहा है। नेक्स्ट है ऑक्सीजन ब्लेंडर, मतलब जो क्या कर रहा है? मिक्सेस प्रिसाइज रेशियो ऑफ O2 एंड रूम एयर। ठीक है। नेक्स्ट है ह्यूमिडिफायर। ह्यूमिडिफायर क्या कर रहा है? तो मॉइस्चर एंड वार्म द एयर टू प्रोटेक्ट द एयरवे, है ना। हीट मॉइस्चर एक्सचेंजर लगाया जाता है। नेक्स्ट है सेफ्टी मैकेनिज्म। तो बाहर यहाँ पे जो है आप देखते हो पेशेंट के माउथ के पास भी हम क्या लगाते हैं? HME फिल्टर लगाते हैं, और सर्किट के पास भी HME फिल्टर लगाते हैं। तो बैक्टीरियल फिल्टर प्रिवेंट्स पैथोजन ट्रांसमिशन, और वन वे वाल्व इंश्योर द यूनिडायरेक्शनल फ्लो, मतलब पेशेंट से फिर गैसेज जो है मशीन की ओर फ्लो नहीं होने चाहिए। तो वन वे वाल्व रहना भी जरूरी है। नेक्स्ट है सर्किट के पास क्या होगा? तो सर्किट के पास होगा इंस्पायरेटरी लिम्ब। यह है इंस्पायरेटरी लिम्ब जो मशीन से गैसेज को जो है पेशेंट तक पहुंचा रहा है, और एक्सपायरेटरी लिम्ब जो मशीन पेशेंट से गैसेज को जो है वो फिर मशीन में पहुंचा दे रहा है, और यहाँ पे हम फिल्टर का यूज कर रहे हैं। नेक्स्ट है वाई कनेक्टर। ये क्या कर रहा है? तो जंक्शन का काम कर रहा है। ये
पेशेंट के पास इंस्पायरेटरी गैसेज भी ले जा रहा है और वहां से जो है ये आपका वाई लिंक हो गया, वाई कनेक्टर हो गया। ठीक है, तो ये दोनों इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन दोनों में हेल्प करा रहा है, एक जंक्शन का काम कर रहा है। नेक्स्ट है इन्वेसिव और नॉन इन्वेसिव जो वेंटिलेशन है वो हम प्रोवाइड कर सकते हैं। तो इन्वेसिव वेंटिलेशन मतलब इंटरफेसेस जो एंडोट्रैकियल ट्यूब या ट्रैकेस्टमी ट्यूब हमने इंसर्ट किया पेशेंट में और तब हम उसके थ्रू क्या कर रहे हैं, पेशेंट को वेंटिलेट कर रहे हैं। तो क्लिनिकल एनवायरनमेंट जैसे आईसीयू में, ऑपरेशन थिएटर में, इमरजेंसी रेससिटेशन रूम में जो है हम क्या कर रहे हैं, इन्वेसिव वेंटिलेशन का उपयोग कर रहे हैं। स्टेटस क्या है, रिक्वायर शेडेशन या एयरवे मैनेजमेंट जो है ये जरूरी होता है इसमें। तो कह रहा है कि नॉन इन्वेसिव वेंटिलेशन की बात करें, एनआईवी की बात करें तो इंटरफेस फेस मास्क और नेजल मास्क जो हम यूज करते हैं। कॉमन मॉडलिटीज क्या है, तो सी पैप और बाई पैप, ये दोनों मोड है। ठीक है, नेक्स्ट है क्लिनिकल एनवायरनमेंट्स की बात करें तो वार्ड्स, स्टेप डाउन यूनिट्स और अर्ली रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस में स्टेटस क्या है, तो इंटेक्ट एयरवे, पेशेंट ब्रीदिंग स्पॉन्टेनियसली, पेशेंट जो है वो स्पॉन्टेनियसली भी ब्रीथ कर रहा है, मतलब खुद से भी बीच बीच में अपना रेस्पिरेटरी एफर्ट ले पा रहा है। नेक्स्ट क्या है, द वाइटल सेटिंग डैशबोर्ड की बात करें तो इसमें इसके जो की फैक्टर्स होंगे जिसपे मैकेनिकल वेंटिलेशन वर्क करता है वो है हमारा फर्स्ट ऑफ ऑल टाइडल वॉल्यूम, है ना, जिसको वीटी बोलते हैं, और अमाउंट ऑफ एयर डिलीवर इन अ सिंगल ब्रेथ। तो ये जो होता है नॉर्मल, इसका वैल्यू 500 ml होता है। अब पेशेंट के कंडीशन के जो अनुसार या बॉडी वेट के अनुसार जो है हम इसको डिसाइड कर सकते हैं। रेस्पिरेटरी रेट कितना लेगा, तो नॉर्मल जो होता है वो 12 to 20 होता है ब्रेथ पर मिनट, लेकिन हम फिर पेशेंट के कंडीशन के अनुसार क्या करेंगे ये डिसाइड करेंगे। नेक्स्ट है FiO2 कंसंट्रेशन जो है परसेंटेज ऑफ ऑक्सीजन इन डिलीवर एयर, तो जो 21% से लेके 100% तक हो सकता है, मिनिमम 21% होना चाहिए। पीप की बात करें, पॉजिटिव इन एक्सपायरेटरी प्रेशर होता है, और ये क्या है, तो बेस लाइन प्रेशर मेंटेन एट इन एक्सपायरेशन टू प्रिवेंट अल्वेलर कोलैप्स। तो ये क्या करता है दोस्तों, तो एक बेस लाइन प्रेशर क्रिएट करता है जिसके वजह से हमारा अल्वेलाई जो है वो एक्सपायरेशन के समय भी कोलैप्स नहीं होता है। तो बेस लाइन प्रेशर जो होगा वो कितना होगा, तो 5 सेंटीमीटर ऑफ H2O, ये याद रखोगे आप डाटा। ठीक है, ये डाटा आप याद रखोगे, 5 सेंटीमीटर H2O। पीप ये है PIP यानी पीक इंस्पायरेटरी प्रेशर। तो ये क्या करता है, तो मैक्सिमम प्रेशर रिकॉर्डेड ड्यूरिंग इंस्पायरेशन, इंस्पायरेशन के दौरान जो मैक्सिमम प्रेशर रिकॉर्ड हुआ है उसको बोलते हैं पीक इंस्पायरेटरी प्रेशर। नेक्स्ट है मास्टर मैट्रिक्स इन्वेसिव वेंटिलेशन मोड की बात करें तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमारे पास आ गया VCV, वॉल्यूम कंट्रोल वेंटिलेशन मोड। तो इसमें क्या होता है, फिक्स पैरामीटर जो होता है वो टाइडल वॉल्यूम होता है, और वेरिएबल पैरामीटर जो होता है वो एयर में प्रेशर होता है। तो फिक्स्ड पैरामीटर कहने का अर्थ क्या है कि उसमें कोई चेंजेस नहीं होंगे। तो यहाँ पे मतलब वॉल्यूम कंट्रोल वेंटिलेशन में हमारे टाइडल वॉल्यूम में कोई चेंजेस नहीं होंगे, वो फिक्स रहेगा, बल्कि जो हमारा एयर में प्रेशर रहेगा वो वेरी करता रहेगा। अब इसका क्लिनिकल इम्पैक्ट क्या है, तो गारंटीज मिनट वेंटिलेशन बट कैरीज अ हाई रिस्क ऑफ बैरोट्रोमा, बैरोट्रोमा का भी चांसेस इसमें बढ़ता है इफ एयरवे रेजिस्टेंस स्पाइक्स। नेक्स्ट है आपका PCV, ये क्या है, प्रेशर कंट्रोल वेंटिलेशन। इसमें क्या है, तो इंस्पायरेटरी प्रेशर जो है वो आपका फिक्स रहता है, टाइडल वॉल्यूम जो है इसमें वेरिएबल का काम करता है। ये क्या करता है, तो प्रोटेक्ट द लंग्स, लोअर द बैरोट्रोमा रिस्क एंड बट टाइडल वॉल्यूम में डेंजरसली फ्लक्चुएट इफ लंग कंप्लायंस चेंजेस। नेक्स्ट है SIMV यानी सिंक्रोनाइज्ड इंटरमीडिएट मैंडेटरी वेंटिलेशन की बात करें तो ये 3rd नंबर पॉइंट है, और ये इसमें जो फिक्स पैरामीटर होगा वो मैंडेटरी ब्रेथ्स होंगे, और वेरिएबल पैरामीटर जो होगा वो स्पॉन्टेनियस ब्रेथ होगा। नेक्स्ट है डिलीवर्स फिक्स्ड मशीन ब्रेथ बट अलाउस सिंक्रोनाइज्ड स्पॉन्टेनियस ब्रेथ एक्सटेंडर मोड फॉर वीनिंग। वीनिंग कंडीशन क्या है दोस्तों, तो जब आपको ये पेशेंट को जो है वो लॉन्ग टर्म वेंटिलेशन से जो है वो हटाना है और नॉर्मल जो है खुद से सांस लेने पर जो है वो जोड़ देना है, तो एक टाइम पीरियड जो आता है जिसको हम बोलते हैं वीनिंग, वहाँ पे जो है हम
पेशेंट को स्पॉन्टेनियसली ब्रीथ भी कराते हैं और थोड़ा बहुत मशीन से सपोर्ट भी देते हैं। देन आफ्टर हम क्या करते हैं, कम्प्लीटली पेशेंट को वेंटिलेटर से आउट करते हैं। नेक्स्ट है 4th नंबर पॉइंट जो आपका PSV यानी प्रेशर सपोर्ट वेंटिलेटर। तो इसमें क्या है, तो प्रीसेट प्रेशर बूस्ट और पेशेंट एफर्ट जो होता है वो वेरिएबल होता है। तो पेशेंट इनिशिएट ऑल ब्रेथ्स, द मशीन प्रोवाइड अ प्रीसेट प्रेशर बूस्ट टू असिस्ट। तो आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट लेक्चर में जो है हम इसे कंप्लीट करेंगे, तब तक आप जो है अपना पढ़ाई कंटिन्यू रखें। और राम मनोहर लोहिया में जितने भी OT असिस्टेंट जा रहे हैं एग्ज़ाम देने, उनके लिए हम जो है पहले से उनके अच्छे जॉब की कामना करते हैं, अच्छे एग्जाम्स की कामना करते हैं। आप अपना ख्याल रखें और अपना पढ़ाई कंटिन्यू रखें और हमारे चैनल को भी जो है वो सपोर्ट दें। बाय दोस्तों।